नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ डॉक्टर ज्योति और आपका इस YouTube चैनल में स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपको खांसी की तकलीफ है, बहुत ज्यादा खांसी है, वो बहुत सारे सिरप आपने ले लिए फिर भी आपको रिजल्ट नहीं मिल रहा है, आपकी खांसी कम नहीं हो रही है, तो उसके लिए एक होम्योपैथिक कफ सिरप है जिसका नाम है डॉक्टर राज का कफेक्स कफ सिरप। तो वो आप इस्तेमाल करेंगे तो आपकी जो भी पुरानी खांसी है, जो भी किसी की वजह से भी आपको जो भी एलर्जिक ब्रोंकाइटिस जो भी खांसी है, तो वो ठीक होने में मदद मिलेगी। इसके बारे में डिटेल में आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। लेकिन इससे पहले आपने मेरे इस YouTube चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिए। उसके बगल में जो बेल आइकन का बटन है उसे भी प्रेस कीजिए ताकि मैं जब भी नए वीडियोस अपलोड करूंगी तो सबसे पहले आपको उस वीडियोस के नोटिफिकेशन आते रहेंगे और इससे आप मेरा एक भी वीडियो मिस नहीं कर पाएंगे। ये जो कफ सिरप है डॉक्टर राज का कफेक्स कफ सिरप, अगर आपको बहुत ज्यादा खांसी की तकलीफ है, चाहे वो एलर्जिक खांसी होती है या फिर आपको स्नीजिंग की तकलीफ होती है, ब्रोंकाइटिस की वजह से आपको खांसी होती है, ब्रोंकाइटिस यानी कि आपके फेफड़ों में जो ब्रोंक्यूल्स रहते हैं उसका अगर इन्फेक्शन हो जाता है तो उसकी वजह से आपको खांसी होती है, एलर्जी की वजह से यानी कि आप कभी धूल में जाते हो उसके वजह से आपको खांसी आती है, या फिर किसी स्ट्रॉन्ग परफ्यूम का स्मेल आप ले लेते हो और उसके वजह से आपको स्नीजिंग या फिर खांसी की तकलीफें होती है, तो उस वक्त ये मेडिसिन जो है, ये सिरप जो है, अगर आप इस्तेमाल करते हो आपकी जो भी कफ की तकलीफें है वो कम हो जाती है। तो ये जो कफ सिरप है ये कहाँ पर आप इस्तेमाल कर सकते हैं, इसके बारे में अब हम डिटेल में बात करते हैं। तो आपको रेस्पिरेटरी ट्रैक का इन्फेक्शन है, यानी कि आपकी जो फेफड़े है उसका अगर आपको इन्फेक्शन हो जाता है, आपका जो भी रेस्पिरेटरी ट्रैक है यानी कि जो भी सांस नली जो होती है उसका अगर आपको इन्फेक्शन होता है, अपर रेस्पिरेटरी के जो ऑर्गन्स होते हैं उसका अगर आपको इन्फेक्शन होता है, तो उस वक्त मेडिसिन जो है ये आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके साथ आप खांसते हो लेकिन खांसते वक्त आपको कफ जो है, बलगम जो है वो बिल्कुल भी नहीं निकलता है, ड्राई यानी सूखी खांसी है, तो उस वक्त मेडिसिन जो है ये आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके साथ आपको ब्रोंकाइटिस, जैसे कि हमने पहले भी बोला कि जो ब्रोंक्यूल्स होते हैं, जो ऑक्सीजन कैरी करने वाले जो ब्रोंक्यूल्स होते हैं, तो उसका अगर इन्फेक्शन हो जाता है, चाहे वो एक्यूट हो या फिर क्रॉनिक हो, यानी कि वो पुराना हो या फिर नया इन्फेक्शन हो, तो उसकी वजह से आपको खांसी है, तो उस वक्त भी ये मेडिसिन जो है ये आप इस्तेमाल कर सकते हैं। आपको सूखी खांसी है और आपका गला जो है वो बैठ गया है, आपका आवाज जो है वो चेंज हो गया है, तो उसके लिए भी ये जो सिरप है ये आप इस्तेमाल कर सकते हैं। डिस्निया यानी कि आपको सांस लेने में तकलीफ होती है, कठिनाई होती है और उस वक्त आपको खांसी भी तकलीफ है, खास के आपको डिस्निया की तकलीफ होती है, तो उस वक्त ये मेडिसिन जो है ये आप इस्तेमाल कर सकते हैं। आपने देखा होगा कि बहुत सारे पेशेंट बोलते हैं कि मुझे बहुत ज्यादा खांसी है और उसके वजह से मेरे चेस्ट में और एब्डोमेन में बहुत ज्यादा दर्द हो रहा है, तो उस दर्द को कम करने का काम भी ये मेडिसिन जो है ये करता है। और रेस्टलेसनेस आपको बहुत ज्यादा होता है, आप जब भी खांसते हो उसके वजह से आपको बहुत आप रेस्टलेस हो जाते हैं, आपका चिड़चिड़ापन जो है वो बहुत ज्यादा बढ़ जाता है उस खांसी की वजह से, तो उस वक्त भी ये मेडिसिन, ये सिरप आप इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हम बात करेंगे कि ये जो डॉक्टर राज का कफेक्स ये जो कफ सिरप है, तो इसमें कौन सी मेडिसिन मिली हुई है, इंग्रेडिएंट्स क्या क्या होते हैं इसमें। तो पहली जो मेडिसिन इसमें मिली हुई है वो है जस्टिसिया आधा तोड़ा। ये जो जस्टिसिया आधा तोड़ा मेडिसिन है, अगर आपको सूखी खांसी है और आपके स्टर्नल रीजन में यानी कि आपका जो स्टर्नल बोन होता है, तो उसके ऊपरी पार्ट में आपको बहुत ज्यादा पेन है, बहुत ज्यादा दर्द है, तो उस वक्त ये जस्टिसिया आधा तोड़ा मेडिसिन जो है ये मदद करती है आपकी खांसी को रोकने के लिए। नेक्स्ट जो मेडिसिन इसमें मिली हुई है वो है इपिकैक्युना। ये जो इपिकैक्युना मेडिसिन है ये मदर टिंचर फॉर्म में इसमें मिली हुई है। अगर आपको आपके चेस्ट में, फेफड़ों में कंस्ट्रिक्टेड फीलिंग है, यानी कि कुछ किसी चीज ने आपके लंग्स को दबा दिया है, ऐसा अगर आपको महसूस होता है, इसी के साथ आपको सांस लेने में बहुत ज्यादा कठिनाई होती है और आपको सांस फूलना ऐसी तकलीफ बहुत ज्यादा होती है, ब्रीदिंग की बहुत ज्यादा तकलीफें होती है और कंटिन्यूअस आपको स्नीजिंग चालू रहती है, कंटिन्यूअस आप चीखते रहते हो और आपको कोराइजा की बहुत ज्यादा तकलीफ है, तो उस वक्त ये मेडिसिन जो है ये हम इस्तेमाल कर सकते हैं। आपको बहुत वायलेंटली कफ आता है, तो उस वक्त इपिकैक्युना क्यू मेडिसिन बहुत अच्छी तरीके से मदद करता है। नेक्स्ट जो मेडिसिन इसमें मिली हुई है वो है सिनेका ऑफिशिनालिस क्यू। ये जो मेडिसिन है ये मदर टिंचर फॉर्म में मिली हुई है। अगर आपको ब्रोंकियल की तकलीफें है और उसके साथ आपके चेस्ट वॉल में बहुत ज्यादा दर्द है, तो उस वक्त ये मेडिसिन हम इस्तेमाल करते हैं। नेक्स्ट जो मेडिसिन इसमें मिली हुई है वो है
ब्रायोनिया अल्बा, ये भी मदर टिंचर फॉर्म में इस मेडिसिन में मिली हुई है। ब्रायोनिया अल्बा खासकर आपने देखा होगा कि जहां पर आपको सूखी खांसी है, ब्रोंकाइटिस की वजह से, उस वक्त ही दिया जाता है। तो ये मेडिसिन उधर इस्तेमाल किया जाता है। और इसके साथ आपको लायरिंग्स और आपके ट्रकिया का यानी कि स्वर यंत्र का या फिर आपका जो ट्रकिया है उसका अगर आपको इन्फेक्शन है और उसकी वजह से आपको खांसी की तकलीफ है तो उस वक्त मेडिसिन जो है यह आप इस्तेमाल कर सकते हैं। नेक्स्ट जो मेडिसिन इसमें मिली हुई है वो है संब्यूगस नाइगरा। ये जो मेडिसिन है ये भी मदर टिंचर फॉर्म में इस मेडिसिन में मिली हुई है। अगर आपको खांसी के साथ सफोकेट फील होता है, सांस लेने में तकलीफ होती है, तो उस वक्त मेडिसिन हम इस्तेमाल करते हैं। चाइल्ड जो है, चिल्ड्रंस में अगर खांसी की तकलीफ होती है तो वो हमेशा रोते रहते हैं, तो उस वक्त मेडिसिन जो है ये बहुत अच्छी तरीके से इस्तेमाल हम करते हैं। जब पेशेंट सोता है तो उस वक्त उसको ऐसा लगता है कि वो सांस लेना बंद हो गया है और उसको ऑक्सीजन है वो अच्छी तरीके से नहीं ले पाता है, तो ऐसी कंडीशन है तो उस वक्त संब्यूगस नाइगरा ये मेडिसिन जो है ये हम इस्तेमाल करते हैं। नेक्स्ट जो मेडिसिन इसमें मिली हुई है वो है आयोडम। ये 3x पोटेंसी में इस मेडिसिन में मिली हुई है। जब आपको स्नीजिंग यानी कि छींकने की तकलीफें बहुत ज्यादा होती है, नॉन स्टॉप आपको स्नीजिंग आती रहती है, तो उस वक्त मेडिसिन जो है ये हम इस्तेमाल करते हैं। और आपका बॉडी वेट जो है वो बहुत ज्यादा कम है और तो उसके वजह से रेस्पिरेटरी ट्रैक इन्फेक्शन आपको लगातार होता रहता है, तो उस वक्त आयोडम मेडिसिन जो है ये हम इस्तेमाल करते हैं। नेक्स्ट जो मेडिसिन इसमें मिली हुई है वो है हाइड्रेस्टिस। ये हाइड्रेस्टिस मेडिसिन जो है ये आपको अगर बहुत ज्यादा नेजल डिस्चार्जेस होते हैं और खांसी भी बहुत ज्यादा है तो उस वक्त मेडिसिन हम इस्तेमाल करते हैं। नेक्स्ट जो मेडिसिन इसमें मिली हुई है वो है एस्पिडिस। ये मेडिसिन जो है आपको अस्थमा की तकलीफ है और उस वजह से आपको खांसी होती है, दमा की तकलीफ की वजह से आपकी खांसी जो है वो बढ़ जाती है, तो उस वक्त सिरप जो है ये मेडिसिन जो है ये हम इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अब हम बात करेंगे कि ये जो डॉक्टर राज का कफेक्स कफ सिरप है तो इसके इंग्रेडिएंट क्या क्या है, इसके बारे में हमने बात की। अब हम बात करेंगे कि इसके डोसेस क्या हो सकते हैं, ये मेडिसिन जो है ये सिरप जो है ये आपको कैसे इस्तेमाल करना है, इसके बारे में डिटेल में अब हम बात करते हैं। तो ये जो सिरप है ये आपको 100 ml या फिर 200 ml के क्वांटिटी में किसी भी नजदीक होम्योपैथिक फार्मेसी में मिल जाएगा या फिर आप इसे ऑनलाइन भी ऑर्डर कर सकते हो। ये जो सिरप है ये आपको अडल्ट में इस्तेमाल करना है, बड़ों में इस्तेमाल करना है तो इसका 1 टेबल स्पून आपको दिन में 3 बार लेने हैं, सुबह, दोपहर और शाम। अगर आपको छोटे बच्चों में इस सिरप का इस्तेमाल करना है तो 1 टीस्पून फुल ये जो सिरप है ये आप इस्तेमाल कर सकते हैं दिन में 3 बार, सुबह, दोपहर और शाम। ये सिरप जो है ये आप खाना खाने के बाद आधे घंटे के बाद ये सिरप आप इस्तेमाल कर सकते हैं। ये सिरप आप इस्तेमाल करते हो तो आपकी जो भी पुरानी खांसी की या फिर एक्यूट खांसी की जो भी तकलीफें हैं वो कम हो जाती है। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो मेरे इस यूट्यूब चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिए। उसके बगल में जो बेल आइकन का बटन है उसे भी प्रेस कीजिए ताकि जब भी मैं नए वीडियोस अपलोड करूंगी तो सबसे पहले आपको उस वीडियोस के नोटिफिकेशन आते रहेंगे और इससे आप मेरा एक भी वीडियो मिस नहीं कर पाएंगे। और आपको मुझसे ऑनलाइन कंसल्टेशन करना है तो मैंने जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा व्हाट्सएप नंबर दिया है उस पर आप मुझे व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हैं। इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। थैंक यू। चैनल सब्सक्राइब करने के लिए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन प्रेस करें।